हाय गाइस, गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। आज हम इस वीडियो में एक अपडेट लेकर के आए हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, यूपीपीएससी ने कंप्यूटर ऑपरेटर की टाइपिंग जो टेस्ट होना है, टाइपिंग टेस्ट यानी कि आपका टंकर परीक्षा, उसका शेड्यूल जारी कर दिया है कि आपका हिंदी और अंग्रेजी की जो टाइपिंग टेस्ट होनी है वो किस डेट में होनी है और कहाँ पे होनी है। उन्होंने शेड्यूल जारी कर दिया है, क्योंकि उसमें टंकर परीक्षा आपकी जो होनी है वो अलग अलग डेटों में होनी है। तो किस रोल नंबर से किस रोल नंबर तक का किस डेट में होना है वो आपका जो है शेड्यूल जारी हो गया है। तो चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं कि आपका जो टंकर परीक्षा वो किस डेट में है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, 9 मई 2022 को डाटा जारी किया गया था। और यहाँ आप देख सकते हैं आपकी जो है टंकर परीक्षा जो होगी वो शंभुनाथ इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी झलवा प्रयागराज में आपकी होने वाली है। ये आपका सेंटर है। इसी सेंटर पर आप सबकी जो है टंकर परीक्षा संपन्न होगी। लेकिन यहाँ उन्होंने डेट अलग अलग दे रखी हैं कि जैसे 19, 20, 21 मई में आपकी परीक्षाएं होंगी ये। और किस रोल नंबर से किस रोल तक इन्होंने बताया, देखिए शिफ्ट भी दे रखी हैं कि जिनका रोल नंबर 200008 से 200346 तक, यानी कि जो रोल नंबर इन दो रोल नंबरों के बीच में आएंगे या ये, इनकी परीक्षा 9 बजे से 11 बजे के मध्य में होगी। और फिर उसके बाद इस गैप में जो रोल नंबर आ रहे हैं उनकी टंकर परीक्षा 12 बजे से 2 बजे तक होगी, इसी डेट में 19/5/2022 में। अब इसके अलावा 20/5 में ये आपके 3 इन्होंने गैपिंग दे रखे हैं, इनमें 3 शिफ्ट बनाई इन्होंने, 9 से 11 और फिर 12 से 2 और फिर उसके बाद 3 से 5। इनमें उनकी देखिए यहाँ पर भी आपके 3 ही गैप हैं, सॉरी मैंने आपको बताना भूल गया, 12 से 2 के बाद 3 से 5 भी। तो आपका कुल मिलाकर के 3 शिफ्ट उन्होंने बनाई हैं और तीनों शिफ्टों में आपकी टंकर परीक्षा होगी। जिस आप रोल नंबर गैप में आ रहे हैं आप उसी डेट और समय से पहुंचिए जिससे आपकी टंकर परीक्षा हो जाए। और टंकर परीक्षा आपकी देखो 19 से शुरू हो रही है, किसको आपकी समाप्त हो रही है। और आपका जो है आज जो डेट है वो 10 तारीख है। आपके लिए कम से कम मान के चलिए 8 से 9 दिन है और आप अपना जो है टाइपिंग का रिवीजन अच्छे से कर सकते हैं जिससे कि आपकी वहाँ टाइपिंग का रिजल्ट सही आए। और इसमें आप देख पा रहे होंगे जो आपकी टाइपिंग परीक्षा होनी है, टंकर परीक्षा होनी है, उसमें उन्होंने बताया है कि हिंदी की जो टंकर परीक्षा होगी वो कृति देव 010 यानी कि 10 जो फॉल्ट होता है आपका फॉन्ट होता है उस पर आपकी टाइपिंग होनी है। और अंग्रेजी टंकर परीक्षा जो होगी आपकी वो टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट पर आयोजित की जाएगी। और आपका टाइपिंग कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड बी परीक्षा 2021 की टंकर परीक्षा में सम्मिलित होने वाले समस्त अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र एवं परीक्षार्थियों के लिए महत्वपूर्ण अनुदेश आयोग की वेबसाइट पर अपलोड हैं, आप वहां से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। अभ्यर्थीगण निर्धारित परीक्षा केंद्र पर 2 फोटोग्राफ एवं आईडी प्रूफ के साथ समय से पहुंचना सुनिश्चित करें। यानी आपको 2 फोटो और आईडी प्रूफ लेके जाना है ओरिजिनल, और समय से पहुंचना है कि आपका किस डेट में आपका टंकर परीक्षा है और कितने बजे से है, ये आप अपना जरूर मैच कर लीजिए, उसी के आधार से आप जाइए। यदि वीडियो अच्छा लगा हो आपको तो वीडियो को लाइक अवश्य करें और अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए जिससे कि सभी को जानकारी हो जाए कि उनकी टंकर परीक्षा का शेड्यूल जारी हो गया है। और यदि आप नए हमारे चैनल पर, आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।